क्या आपके स्कूल में भी कंपटीशन है जिसमें आपको वेस्ट मटेरियल से क्राफ्टिंग करनी है? हाँ, इनसे सीख लो, इनके पास बहुत फालतू टाइम है। फालतू टाइम नहीं, फालतू कार्डबोर्ड बहुत है और फालतू दिमाग भी है। यार मन्नू, कभी तो चुप रहा करो। फिलहाल मैं आपको बता दूं कि मेरी बहन के स्कूल में भी सेम कंपटीशन था, तो उसने बोला कि चलो मिलके एक बर्ड हाउस बनाते हैं, वो भी वेस्ट कार्डबोर्ड से। मैंने सोचा बढ़िया है, इसी बहाने वीडियो भी बन जाएगी। एक बार स्कूल में दिखा दिया, उसके बाद इसको घर पे लगा देंगे, फिर तो इसमें ढेर सारी बर्ड्स भी आएंगी। बेचारी बर्ड्स। अगर मन्नू मैंने इसको अच्छा बना दिया ना, फिर तुम्हें बताऊंगी।